हाय गाइस, आज हम लोग जा रहे हैं बोटानिकल गार्डन। हमारी पूरी फैमिली, ये रहा मेरा भाई, ये रही खुशी कुमारी गुप्ता, और ये मेरी मम्मी बैठी है, ये आरती। ये देखो रास्ता कैसा है यहाँ का, हरियाली हरियाली है हर तरफ। कभी आओ। हाँ तो गाइस, अभी हम भवान नगर पहुँच गए हैं। नज़ारा यहाँ का, पिंपरी पहुँचने वाले हैं। हाँ तो गाइस, हम लोग बगई पहुँचने वाले हैं। देखिए सिर्फ 1 किलोमीटर बाकी है, और बगई से बोटानिकल गार्डन 2 या 3 किलोमीटर है। देख लीजिए, आप यहाँ आओगे तो खुश हो जाओगे। हाँ तो गाइस देखिए, ये जा रहे हैं हम बगई से आके, आपको साबुतरा वाला रास्ता पकड़ना होगा, सीधे ही जाके 2 या 3 किलोमीटर पे आ जाएगा बोटानिकल गार्डन। वहाँ हम लोग आ चुके हैं बोटानिकल गार्डन। ये देख सकते हो आप रास्ता, इसका मेन गेट। मेरा भाई एंट्री कर रहा है बोटानिकल गार्डन में। देख सकते हो यहाँ की पब्लिक। ये साबुतरा वाला रास्ता है, और ये बगई का। आपको टिकट लेना पड़ेगा, देख लो। और यहाँ से मेन गेट है, जिसमें आपको थोड़ा सिनेमैटिक सब दिखाता हूँ। I'm walking around in the circle of life, doing the things I know, walking the same ways 100 times with the same soul. Ever try to puff on the right side, put it up in your mind? But do you ever try to puff on the left side, put it up in your mind? It's gonna be hard. You got try roll your mind. को मैं ले जा रहा हूँ। बहुत मस्त एरिया हुआ है यार, क्या कहूँ। ये देखिए जंगली जानवर, और यहाँ पे बहुत पुराने पेड़ भी है। बहुत बड़ा अंदर जंगल है, आवाज घुस जाता ही रहा। वहाँ पे फोटो शूट चल रहा है गाइस। केहर साइड, एहर सुबह एहर अच्छा बोल लो। ये देखो गाइस, ये गार्डन इतना बड़ा है कि आप पूरा घूम ही नहीं सकते। कितना भी घूमो कम ही पड़ेगा, आपके पैर थक जाएंगे, लेकिन गार्डन खत्म नहीं होगा। ये देखो मेरे ब्रदर्स और सिस्टर्स आ रही है भूतिया इलाके से गुजरते हुए। क्या कर रहा है?
जंगल में मंगल कर रहा था गाइस, देख लीजिए इसको देख लीजिए गाइस। फिर से 4 रास्ते आ गए, 1 2 3 और ये रहा 4। किस तरफ जाए? चलो इस तरफ जाते हैं। चलते रहो, रेंगते रहो कीड़े। ठीक है, हम लोग जा रहे हैं चलते। Out of your mouth you wish you were someone else. I miss you, but I know we miss your old self too. Once golden. देखो बच्चे खेल रहे हैं छोटे। यहाँ का स्विमिंग पूल देखिए, यहाँ पे नहाने नहीं दे। हमारा बोटानिकल गार्डन का सफर खत्म हुआ। पानी यहाँ पे बाय। A few moments later. हाँ तो गाइस हम लोग उस तरफ से इस तरफ आ गए। अभी ऑफ रोड जा रहे हैं। ये देखो गाइस, किसी गलती कर से यहाँ पर लोग आके पूरा कूड़ा बिछा दिए, कूड़ा ही कूड़ा, और वो भी प्लास्टिक वेस्ट। देखिए हम लोग कहाँ पहुँच गए। तो गाइस I can't fix feels heavy on your chest. I wish I could carry the weight. जूम करके दिखाता हूँ। ये गाइस गिरा दूध का मार्केट। यहाँ कई प्रकार की टॉफी और लकड़े की बनावट है, सब मस्त। ये देखो A few moments later. हाँ तो गाइस अभी मैं व्लॉग यहीं पे एंड कर रहा हूँ। हम लोग रिटर्न हो रहे हैं। बोटानिकल गार्डन और गिरा दूध हमने घूम लिया। तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आपको ऐसे नए व्लॉग देखने को जरूर मिलेंगे। थैंक यू सो मच।